डायरेक्ट एसएसडी क्यों लगा रहे हैं, चलो बताते हैं। डेल का ये लैपटॉप बहुत सुंदर है, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं, बस हल्का फास्ट हो जाता तो पढ़ाई लिखाई का काम हो जाता। i3 का 6 जनरेशन प्रोसेसर और 4 GB रैम है। इसमें बस हम हार्ड ड्राइव को हटा के अगर एसएसडी लगा दे तो बहुत मस्त हो जाएगा लैपटॉप। और ऐसा किए भी, डायरेक्ट लैपटॉप को ओपन करके हार्ड ड्राइव को बाहर निकाले और 500 GB का एसएसडी को ऐड कर दिए। हार्ड ड्राइव को सेकेंडरी नहीं बनाना है, सिर्फ प्राइमरी में एसएसडी रहेगा और सिंगल रहेगा। और ऑपरेटिंग सिस्टम को एसएसडी में इंस्टॉल कर दी। अब जैसा चाहिए था वैसा हो गया, लैपटॉप पे स्मूथ काम भी कर रहा है और लॉन्ग वीडियो भी आ गया, जाके देखो और सपोर्ट करो। खत्म।